इंडिया का पहला पिटबुल जो बोट राइड कर रहा है भाई इस टाइम पे, मजा ही आ रहा है भाई। वाह ओए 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 बिल्लू, मजा आ रहा है क्या बिल्लू? कहाँ पर है बिल्ली अभी तो, क्योंकि पहली बार बैठा ना, अभी थोड़ा नॉर्मल हो जाएगा, पर देखो क्या ही तो मजा है। क्योंकि डॉग्स के लिए तो बहुत ही नया होता है ना, पानी में तो कभी वैसे ही नहीं रहा है ये लड़का, तो भाई देखो क्या राइड हो रही है बिल्ली। पूरा ब्लॉग देखने के लिए चैनल पे आ जाना यार, खूब मजा आ रहा है, फैमिली के साथ घूम रहे हैं, राइड करते जा रहे हैं, हमारा तो फैमिली ये भी है ना।